भाग रहे हो माय गॉड वक्त मारे अरे चलो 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 आओ सब जाओ क्या करूँ गाइस आओ आओ हेलो गुड मॉर्निंग गाइस एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। जहाँ पे हम लोग आया था वहाँ से मेरा वीडियो शुरू हो रहा है क्योंकि यहाँ पे आज ब्लास्टिंग करेगा ऐसे बोला था, इसलिए फिर सुबह सुबह आना पड़ा। मतलब अभी कितना बज गया होगा, कितना बज गया अभी 8 बज गया होगा ना, 8 बज गया। और उसके बाद देखो गैस नया वाला गाड़ी भी आ गया हम लोग का और गाड़ी भी चेंज हो गया। देखो इतना BS6 गाड़ी और अगरतला का एकदम नया बढ़िया से देखो गैस सब लोग देख सकता है। नंबर प्लेट भी नहीं है और इधर में लगाया था नंबर प्लेट, आगे में शीशा में लगा दिया था। देखो पीछे तरफ में और दिखाएगा। देखो गैस अपू अपू लुंग हाल दो नती कैसे लगूले है भाग जा उधर से भाग जा मत सब देर खमो टाइजोल टाइजोल है बोलते बोलते चल चल पीछे ले पीछे जाना। ओ माय गॉड ब्लास्टिंग मारेगा बोल रहा है। ओ माय गॉड ओके गाइस बाद में फिर और दिखाऊंगा। आदमी लोग भाग रहा है, देखो गाइस भाग रहे हो माय गॉड वक्त मारे अरे चलो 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 आओ सब जाओ क्या करूँ गाइस आओ आओ ओ माय गॉड गाड़ी का पीछे रह जाएगा हम लोग। यहाँ पे पहुँच गया यहाँ पे पकड़ रहेगा। ब्लास्टिंग मार रहा है ना इसलिए बहुत दिक्कत होता है। थोड़ा सा पत्थर लगने से पूरा एकदम मर जाएगा आदमी लोग, इसलिए अपना करता है। जहाँ पे ब्लास्टिंग हुआ था अभी हम लोग जा रहा है, ब्लास्टिंग हो गया था। ओ माय गॉड बहुत डेंजर का काम है बा, इतना बड़ा बड़ा पत्थर आ रहा है। मैं देख लिया ओ माय गॉड इतने पत्थर बहुत डेंजर काम है और दूर आ रहा है इसका। ओ माय गॉड देखो गाइस यहाँ पे बहुत गंदा बहुत आदमी है और वहाँ पे आगे में भी बहुत आदमी है। सुबह सुबह क्या करना पड़ता है भाई। देखो गाइस पूरा अंदर हो गया, ब्लास्टिंग मारते हैं ना इतना दूर का पास से। देखो गाइस पूरा अंदर हो गया, रास्ता कुछ दिखाई नहीं दे रहा। वाह माय गॉड दूर का पास से पूरा हालत भी खराब होता है हम लोग को। कोई कहाँ लेके आया यार रे तो गया। देखो गैस पूरा धूल है, पूरा धूल है। देखो देखो गैस वहाँ पे जो देख सकते हैं ना वहाँ पे लगा दिया है ब्लास्टिंग, ये लोग लगा दिया था। देखो पूरा नीचे तक गिर गया था पत्थर, इतना बड़ा बड़ा पत्थर गिरा था पूरा इतना। देखो ओ माय गॉड सुबह सुबह देखो यहाँ पे ब्लास्टिंग हुआ था कैसे बोला था पता नहीं। और फिर देख लेगा यहाँ पे तो हमारा क्लोजर तो ऊपर में वो दूसरा आदमी बांध दिया था, मैं तो यहाँ पे बांध दिया था इधर में पेड़ से खींच के ले गया पेड़ से। हाँ ऊपर में बांध दिया था तो किसके लेके गया था। देखो ना पूरा नीचे चला गया केबल, किसके लेके गया हुआ। हाँ देखो वो हमारा केबल
अरे भाई पूरा चला गया उधर, वो यहाँ पे रखा था। हाँ टूट गया होगा, पूरा नीचे चला गया। अरे देखो ना पे। हाँ ये वाला हमारा केबल है, ये छोटा वाला है ना हमारा केबल, ये वाला जो देखा है ना वही। अरे भाई पूरा चला गया हमारा केबल। देखो इतना दूर का वजह से पूरा हालत भी खराब होता है भाई। देखो इतना बड़ा बड़ा पत्थर गिरा दिया ना, फिर और गिराएगा। देखो ओ माय गॉड, इतना डेंजर है भाई। देखो यहाँ पे गिरेगा तो पूरा आदमी जिंदगी चला जाएगा पूरा का पूरा। हाँ ऊपर से कितना मरेगा। क्या अभी जाएंगे क्या? चलो अभी जाएंगे बोल रहा है। टाइम भी नहीं मिलता है, इसलिए वो जब में टाइम मिलता है उस टाइम से मैं वीडियो लेता है। अभी देखो यहाँ पे मतलब पूरा कटिंग हो गया। हाँ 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 हो गया अभी उधर में पूरा हो गया था। यहाँ पे ऊपर में जो एक केबल था वही लेके गया था, और फिर यहाँ पे हम लोग केबल ज्वाइन करेंगे। अभी मैं आप लोग को दिखाऊंगा। अभी क्लोजर उतार दिया था, यहाँ पे रख दिया। ओए देखो गाइस यहाँ पे, हाँ वो ब्लैक वाला, हाँ वो ब्लैक वाला केबल और कितना बनेगा गाइस। क्या करो गाइस, हम लोग क्या कर रहे हैं देखो, ये वाला फाइबर है ना। देखो वाह, ओ माय गॉड, देखो कैसे कर रहा है। यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं, हम लोग देख सकते हैं गाइस। भैया ज्वाइन कर रहे हैं, ये वाला पूरा ज्वाइन हो चुके हैं। यहाँ पे 2-3 देखे है ना, ये वाला हम लोग का है ये, तो इसमें घुसा दिया था, दोनों तरफ में लगा दिया था। देखो ये वाला 1, ये वाला 2, और ये वाला 1, ये वाला 2, दोनों तरफ में 1 2 लगा दिया था। भाई हालात भी खराब होता है भाई। पीछे से रख दिया होगा, पीछे में खुलेगा। ओ शंकर, कहाँ पे रखा है दाऊ? हाँ हाँ, गाड़ी का पीछे नहीं मिल रहा है, इसलिए तो बोल रहा है ना। क्या ये वाला है क्या? दाऊ पीछे भाई। हाँ है, हाँ मिल गया क्लोजर का नीचे रख दिया। रहता रे क्या कर रहा है? यहाँ पे ज्वाइन कर रहे हैं, हम देख सकते हैं गाइस। भैया ज्वाइन कर रहे हैं, ये वाला पूरा ज्वाइन हो चुके हैं। यहाँ पे 2-3 देखे है ना, ये वाला हम लोग का है ये, तो इसमें घुसा दिया था, दोनों तरफ में लगा दिया था। देखो ये वाला 1, ये वाला 2, और ये वाला 1, ये वाला 2, दोनों तरफ में 1 2 लगा दिया था। फिर जाना पड़ेगा और लुंग पाइप टावर में, क्योंकि अभी भी टावर ऐसे बोला था, मतलब आप अभी नहीं हुआ। लुंग पाइप टावर में जाके वहाँ पे मतलब टेस्ट करके देखो गाइस, यहाँ पे नया एकदम बहुत बढ़िया लग रहा है, सुंदर लग रहा है। अंदर में बहुत अच्छा है, एकदम नया है। देखो ये दबा के शीशा निकल जाते हैं। ओ माय गॉड, बहुत बढ़िया है रे। देखो इतना आराम लग रहा है ये आस। नहीं इस तरफ आगे नहीं, ये रास्ता पूरा बाला ऊपर रास्ता जा रहा है। देखो गाइस
फोन खाई जाओ ना अगर पेटला बाप खाई मुझे माला मुरे खाओ खाओ क्या खाओ हमारे दिया जिसला वही तो कोई नहीं नाश्ता कर हम लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पे टावर में। मैं चाबी लेने के लिए जा रहे हैं, यहाँ पे जाएंगे चाबी लेने के लिए। ये तो देखो गाइस, बाद में आप लोग को दिखाऊंगा मैं। पहले मैं चाबी लेके आएगा सुबह। मैं आपे का घर में आया था, वो सब जाएंगे। खोल दिया ताला टावर में। एल्कोहल लेके जा रहा है अंदर। देखो बस बहुत गर्मी है रही भाई, वाह देखो वो एल्कोहल जरूर है। हेलो मैं देखो गैस, ओ माय आईसी गॉड तब लग गया 3 9 ना नहीं टना kita ये वाला पूरा डाउन हो गया ना, पूरा डाउन हो गया हम लोग का। देखो ये एयरटेल वाला पूरा डाउन हो गया है। हाँ तुरंत तुरंत देख सकते हैं, मतलब ये वाला हम लोग का है पूरा डाउन हो गया। ये जो अंगुली देखता है ना वही थी, ये वाला पूरा डाउन हो गया था हम लोग का। क्या करो गैस, फिर से और उन लोग को फिर से और जाना पड़ेगा उन लोग को लेने के लिए। अभी यहाँ पे टेस्ट करके देख लेगा मतलब कितना टाइम लगेगा, कहाँ पे मतलब जैम हो गया, कहाँ टूटा है, यहाँ से मालूम हो जाएगा हमें कितना किलोमीटर जाना पड़ेगा। और फिर से बिना खा के आया है भाई, क्या करो सुबह सुबह एकदम आया, क्या करो हालत भी पूरा खराब हो गया। धूल का बाजी में तो पूरा एकदम हो गया। ये मेरा शंकर भाई अभी टेस्ट करा है, मैं बाद में दिखाऊंगा उसको। ये वाला देख सकते हैं गैस, ये दारू है, बहुत बढ़िया है। यहाँ पे बीन वापी भी अंदर घुस रहा है, राय पटा। देखो गैस यहाँ पे लुंगले का चीटी देखो, अच्छा से देख नहीं पाएगा आप लोग को क्योंकि मेरा कैमरा इतना अच्छा नहीं, पूरा देख नहीं पाएगा। नहीं ये वाला टावर में आया था गैस, देख सकते हैं अभी वाह पूरा ऊपर में, और उधर में भी एक है टावर उधर में, और फिर से जाना पड़ेगा। बस दिखाऊंगा हमको। लॉक कर दिया और हम लोग जाएंगे। पूरा ऑफ हो गया ऐसा बोल रहा है, इसलिए तुम करके चार बोला था, सभी देख के आएगा फिर जाऊंगे। ये वाला बोलता है तेरी अच्छा। देखो गाइस पूरा एकदम देख सकते हैं ना, वाह माय गॉड इतना पहाड़ी जगह में। देखो यहाँ पे क्या कह रखा है, पुलिस का गाड़ी है ये, मुझे इंतज़ार कर रहा है। देखो गाइस यहाँ पे अभी जाएंगे नीचे तक, बहुत पहाड़ी जगह में ना जाएंगे भी। देखिए डाल पे और फिर जा रहा है रुपया वो के आया था, खाना मारेगा और पता नहीं शाम को हुआ है कि नहीं। रूम पे जा रहा है। अरे भाई बिना खा के काम किया था, बहुत भूख लग रहा है और था क्या मेरा, क्या करूँ। और नहा के खाना खा के सोना पड़ेगा, फिर बहुत नींद आ रहा है। अभी भी खाना भी खाना पड़ेगा गैस। अभी मैं जाऊँगे घर पे। पहले गैस मैं घर पहुँच गया और खाना भी खाना है मेरा, बहुत दूर से भूख लगा रहा है मतलब। और बिना नहा के मैं पहले खाना खाएंगे, उसका बाद धुलाई कर रहा है। पता नहीं पानी मिलेगा है कि नहीं, पता नहीं, बाद में देख लूँगा। फिर से दिक्कत होता है और मेरा गैस भी ख़त्म होने वाला था, इसलिए बहुत प्रॉब्लम होता है। और कल देख लूँगा, गैस ख़त्म होगा तो कल लेना पड़ेगा। अभी क्या करूँ, आप दो मैं और फिर मुँह धुलाई करेगा, पैर वगैरह धुलाई करके और मैं खाना खा के
उसके बाद मैं और फिर से सो जाऊँगा। इतना ही गाइस, मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर करना, और सब्सक्राइब नहीं का तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना मेरा वीडियो। और इतना ही गाइस, कल मिलेंगे एक नए ब्लॉग पे।